हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है आफ्ताब मोहम्मद खान और आप लोग मौजूद हैं लाफानी दुनिया में। चाइनीज़ एस्ट्रोनॉट को खला में दरवाजे की नॉकिंग ने यानी कि दरवाजे की दस्तक ने परेशान कर दिया। वो सोचने पे मजबूर हो गया कि आखिरकार बाहर क्या है। क्या बाहर कोई एलियन है या कोई मॉन्स्टर? दोस्तों, ज़रा सोचें कि आप स्पेस में बिल्कुल अकेले हों और आपको इस बात का एहसास हो कि आपकी स्पेसशिप के बाहर कोई मौजूद है, तो बताएं आप क्या करेंगे? सिर्फ यही नहीं बल्कि वो एलियन जो बाहर स्पेस के मौजूद है वो मुसलसल आपकी स्पेस शटल का दरवाजा खटखटा रहा हो, तो आप क्या करेंगे? क्या उसके लिए दरवाजा खोल देंगे और उसको अंदर आने की दावत देंगे? जी हाँ, ये कोई फर्जी कहानी नहीं बल्कि एक हकीकत है।